फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बुलेट मास्टर पर। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं रॉयल एनफील्ड की इलेक्ट्रा यूसी मॉडल, और इस गाड़ी में एक आवाज़ आ रही है। कभी आपके साथ भी अगर आती है स्टैंड से उतारने के बाद खड़ाक देसी ना आवाज़, और कौन सी आवाज़ आ रही है और वो आवाज़ किस तरीके से आप ख़त्म कर सकते हैं वो भी आपको दिखाते हैं। फ्रेंड, आपने ये आवाज़ सुनी स्टैंड से उतारने के बाद, अगर इस तरीके की आवाज़ आती है तो क्या करना है आपको। अभी लगाते हैं इसका मेन स्टैंड फ्रेंड्स, और जो इसकी कटगी है ये वाली रबड़, और ये बहुत ही डिस्टर्ब करती है। अगर रॉयल एनफील्ड में कोई भी आप बुलेट लवर हैं और ज़रा सी भी आवाज़ आती है, कुछ ये रबड़ है इसकी नई, जिसे लगाते हैं और इसकी आवाज़ ख़त्म करते हैं। और ये रबड़ किस तरीके से लगानी वो भी आपको दिखाते हैं। इस रबड़ पर यहाँ पर ऑयल लगाना है फ्रेंड्स। यहाँ ऑयल लगाने के बाद कुछ इस तरीके से रबड़ को यहाँ पे फंसाना है और हथौड़ी की मदद से ये ठोक देना है। रबड़ हमारी बैठ चुकी है। अब स्टैंड से उतारते हैं गाड़ी को। अब आप देख रहे हैं जो आवाज़ आ रही थी, फिर आपको एक बार और स्टैंड उतार के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। जो आवाज़ आ रही थी वो ख़त्म हो चुकी है। अगर आपकी गाड़ी में भी ये आवाज़ आती है तो आप ये रबड़ लगवा भी सकते हैं और खुद भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। बाकी फिर मिलते हैं दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।